स्ट्रॉन्ग वोकैबुलरी होना डेफिनेटली एक पॉजिटिव पॉइंट है। अगर हमारी वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग होती है तो हम अपने मैसेजेस क्लियरली लोगों को कम्युनिकेट कर सकते हैं। एंड इफ वी हैव अ लॉट ऑफ वर्ड्स टू यूज देन वी डू साउंड इंटेलिजेंट ऑल्सो एंड इट इज वेरी इम्प्रेसिंग फॉर अदर्स टू। So, hello everyone, this is Priyanka and you're watching my channel MAPA and Me by PG। तो आज हम ऐसे 10 सिंपल स्टेप्स डिस्कस करने वाले हैं जिनको अपनी डे टू डे लाइफ में अडॉप्ट करने से हम अपनी वोकैबुलरी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। लर्न अ न्यू वर्ड डेली। Yes, it is very important that we learn a new word every day। रोज कोशिश कीजिए कि आप एक नया वर्ड लर्न करें। बहुत सिंपल स्टेप्स हो सकते हैं जिसके यू कैन ईदर यूज अ डिक्शनरी जिसमें आप रोज एक वर्ड अपना चूज करें, उसका मीनिंग देखें, उसका मीनिंग रेफर करें एंड ट्राई टू यूज इट इन योर डेली सेंटेंसेस। देयर आर अ लॉट ऑफ एप्लीकेशंस आल्सो अवेलेबल जैसे कि वर्ड डिक्शनरी एंड मेनी ऑफ देम आर देयर, जिससे वो रोज आपको एक वर्ड भेजते हैं या मेल करते हैं एंड दे इवन टेल यू अबाउट दैट वर्ड। ट्राई टू मेक योर वोकैबुलरी बुक। जो भी वर्ड आप लर्न करते हैं रोज उन वर्ड्स का रिकॉर्ड रखिए एंड स्लोली यू विल सी कि आपकी अपनी एक वोकैबुलरी बुक बन जाएगी। यूज द वर्ड विच यू हैव लर्न in sentences in your daily life. If you and your child are learning a new word daily, तो कोशिश कीजिए आप उस वर्ड को यूज करके अपने दिन में मैक्सिमम सेंटेंसेस बोलें। रीड मोर एंड मोर। जितना ज्यादा रीडिंग हम लोग करते हैं हमारा एक्सपोजर उतना ज्यादा बढ़ता है। When we read more and more, we get a chance to learn new words। और वो words क्योंकि हम रीडिंग के दौरान हम उनका मीनिंग भी रेफर करते हैं या कई बार ऐसा होता है कि टेक्स्ट से रिलेटेड हम उसका मीनिंग समझ लेते हैं, so that becomes very useful for us। Watch your favorite movies, serials and cartoons in that language and try to make a note of the new words which you come across। हमारी वोकैबुलरी स्ट्रॉन्ग तब होती है जब हम उसको ज्यादा से ज्यादा अपनी लैंग्वेज में यूज करते हैं। तो कोशिश कीजिए कि आप ज्यादा से ज्यादा उस लैंग्वेज में बात करें। यू शुड रिकॉर्ड योर स्पीचेस एंड लिसन टू इट, और या फिर आपस में आप फैमिली में कॉन्वर्जेशंस करें, फ्रेंड्स से कॉन्वर्जेशन करें उस लैंग्वेज में। सो द मोर यू स्पीक द मोर यू लर्न। एंड ट्राई टू एंजॉय ऑल दीज एक्टिविटीज विच यू डू। अगर आप कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, यू आर लिसनिंग टू समथिंग, यू आर वॉचिंग समथिंग, ट्राई टू एंजॉय देम। इफ यू आर एंजॉइंग व्हाट यू आर डूइंग, डेफिनेटली योर लर्निंग इज गोइंग टू बी स्ट्रॉन्ग। Try to play different word games with your friends or your family members at home. That can be Scrabble or Afterword. So this way you can find out or make your own games. You can have your quizzes where you have to guess the word. If it's possible, then make a vocabulary wall in your room। आपके रूम की कोई भी एक वॉल या स्टडी टेबल के ऊपर जहाँ पे भी आप पढ़ते हैं, ट्राई टू मेक अ वोकैबुलरी वॉल जहाँ पे आप न्यू वर्ड्स लिख के पिन अप कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं। जब भी आप अपने टेबल पे आते हैं या अपने रूम में आते हैं, आप उन वर्ड्स को देखेंगे एंड दिस वे यू विल ऑब्जर्व देम अगेन एंड अगेन। व्हेन यू विल सी दैट word many times, it will definitely go into your memory and you will remember that forever। Try to enjoy music also when you are singing songs। You know, this used to happen with us जब हम schools में होते थे, तो अगर कोई बहुत अच्छा song लगता है तो we used to write those lyrics। So make that a habit। If you like any of the song of that language, write its lyrics, sing it aloud, and this will also result in increasing your vocabulary।
जब भी हम उस सॉन्ग को लिखेंगे तो उसके न्यू वर्ड्स हम बोलेंगे, वी विल प्रोनाउंस देम, वी विल सिंग देम, तो वी आर enjoying also singing that song, and this way we are enhancing our vocabulary also. इन सारी चीजों से आप अपनी वोकैबुलरी भी इन्हांस कर सकते हैं और अपने बच्चों की। प्लीज लेट मी नो कि आपको इन सारे आइडियाज में से सबसे बेस्ट आइडिया कौन सा लगा है थ्रू माय कमेंट सेक्शन। एंड डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल इफ यू आर न्यू टू इट, and do hit the like button if you want me to get more such useful videos. You can also follow me on Insta, Facebook and Twitter @ MapaAndMeByPG, and keep finding lots of new words and keep on enhancing yours as well as your children's vocabulary. So thank you so much for watching. Stay happy, stay healthy, stay blessed always.